लिए कुछ टिप्स जो आपको काफी अच्छा फायदा पहुंचा सकती है। तो पहला पॉइंट, जब कभी आपको ज्यादा छींक आए तो उस सिचुएशन पे सफेद चंदन पिसा हुआ, इसको पिसी हुई धनिया के साथ में इक्वल क्वांटिटी में मिला दीजिए। इसको आप दिन में 2 से 3 टाइम सूंघिए, मतलब कि इसकी स्मेल लीजिए आप नाक से, तो इससे आपको छींकें आना बंद हो जाएंगी। इसके बाद सेकंड पॉइंट, ज्यादा छींक आने की सिचुएशन पे नाक में षड्बिंदु तेल की 2-2 बूंद दोनों साइड में डालना काफी अच्छा फायदा पहुंचाता है एक्सेसिव स्नीजिंग की कंडीशन में।